يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين। अगर आप जिंदगी में किसी मुश्किल का सामना कर रहे हैं तो सबसे पहला कदम यह है कि अल्लाह पर भरोसा रखें और सब्र करें। सब्र का मतलब सिर्फ इंतजार करना नहीं बल्कि मुसीबत के वक्त में भी अपने अमाल को दुरुस्त रखना है। इसके साथ नमाज को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। हर नमाज के बाद अल्लाह से मदद मांगें। ये अमल आपके दिल को सुकून और राहत देने का जरिया बनेगा।